वनीसा बेबी, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। वनीसा जी, कृपया अपना फ़ोन उठाएं, कोई आपको दिल से याद कर रहा है। वनीसा, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, समवन इज़ कॉलिंग यू। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है दिल और मैं लिख रहा हूँ वनीसा नाम की रिंगटोन। वनीसा, आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी वनीसा नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल FA9 और रिंगटोन को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर